एक शाम आरू अपने गांव के पुराने बरगद के पेड़ के नीचे बैठा था। अचानक एक नीला चमकता हुआ तितली उसके सामने आई। तितली हवा में चमक रही थी, जैसे किसी ने उस पर तरह बिखेरा हो। आरू क्यूरियस हो गया। कहाँ जा रही हो? के कर वो तितली के पीछे जंगल की तरफ चला गया। जंगल के किनारे जैसे ही आरू ने पैर रखा, लंबी लंबी बेलियों ने खुद ब खुद रास्ते बना दिए। पेड़ों से हल्की हल्की आवाज आई, आरू, आरू, आ गया। तभी एक हरा प्यारा तोता टिक्कू उसके कंधे पर आ बैठा। टिक्कू बोला, स्वागत है विस्परिंग जंगल में। ये जगह सिर्फ दिल से सुनने वालों के लिए है। आरू और टिक्कू एक अजीब सी नदी के पास पहुंचे। नदी का पानी रेनबो जैसा चमक रहा था। जैसे ही आरू पास गया, उसके अंदर की आवाज गूंज उठी, मैं अपना घर कभी न खोना चाहूं। आरू का चेहरा थोड़ा उदास हुआ, लेकिन उसने हिम्मत की और एक ग्लोइंग बिलोंग का पुल क्रॉस किया। जंगल के बीच एक बड़ा सा ट्री ट्रंक था, जिसमें एक ग्लोइंग केव था। अंदर एक चमकता हुआ फल रखा था। उसके पास एक बड़ा सा लेपर्ड रागा सोता हुआ था। आरू ने अपनी नानी की लोरी गुनगुनानी शुरू की। रागा ने आंखें खोली, मुस्कुराया और फिर सो गया। आरू ने धीरे से फल उठाया। ये जंगल की रोशनी है, टिक्कू ने कहा। सबसे बीच में जंगल का दिल था, एक बड़ा सा क्रिस्टल फ्लावर जो हल्की सी रोशनी दे रहा था। ये कमजोर हो गया है, टिक्कू बोला, क्योंकि लोग अब जंगल की बात नहीं सुनते। आरू ने क्रिस्टल को हाथों से छू लिया। एकदम से क्रिस्टल रोशन हो गया। पिंक, ग्रीन, ब्लू रोशनी छाई और जंगल में खुशी की लहर दौड़ गई। टिक्कू आरू को एक और पुराने पेड़ के पास ले गया, जहां कागज की पत्तियां लटक रही थी। हर एक पत्ता एक भूली हुई विश थी। आरू ने एक पत्ता छुआ, मुझे अपना कुत्ता वापस चाहिए। आरू की आंखों में आंसू आए। जंगल में सॉफ्ट रोशनी छाई और वो विश आसमान की तरफ उड़ गई। अचानक से जंगल में एक रोर गूंजा और सामने आया मलगता, जंगल का रक्षक। बड़ा सा ग्लोविंग टाइगर, जिसके शरीर पर ब्लू स्ट्राइप्स और सीधा तीर जैसा हॉर्न। आरू ने झुक कर नमस्ते किया। मलगता बोला, तुमने जंगल का दिल बचाया है, तुम अब जंगल के दोस्त हो। रात में एक पुराने पेड़ पर बैठा था एक बड़ा सा चंदी जैसा उल्लू, उस्ताद हूट। वो आरू को जंगल की पुरानी कहानियां दिखाता है। ग्लोविंग तस्वीरें हवा में तैरती हैं। बच्चे, पेड़ और मैजिकल रक्षक दिखाई देते हैं। आरू चुपचाप सुनता है, आंखों में चमक लेके। सुबह के वक्त आरू को जंगल के ऊपर से एक फ्लाइंग लीफ राइड मिलती है। टिक्कू ऊपर से गाइड करता है। आरू नीचे देखकर जंगल का रंग बिरंगा नजारा देखता है, वाटरफॉल्स, एनिमल्स और रेनबो। आरू जोर से चीखता है, ये तो सपना है। रात को जंगल का सब कुछ शांत होता है। आरू मलगाता को गले लगाता है। टिक्कू, रागा और सब जंगल के जानवर अलविदा कहने आते हैं। मलगाता बोलता है, जंगल हमेशा तुम्हारे साथ है। आरू छोटी सी मुस्कान के साथ जंगल के बाहर चलता है। जंगल की बिलियन उसके पीछे बैंड हो जाती हैं और कहानी खत्म होती है। दी एंड। सिम सिम कहानी टीवी, जहाँ कहानियां होती हैं जादू से भरी। सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों तक प्यार भरी कहानियों का लुत्फ जरूर पहुंचाएं।